कोराइजा, सर्दी, नजला या खांसी, नाक से पानी आना, आंखों से पानी गिरना, गले में खराश होना, खांसी होना। बदलते मौसम के साथ साथ ये लक्षण बहुत ही कॉमनली देखने को मिलता है। इस कंडीशंस में आप होम्योपैथी की 3 मेडिसिन यूज जरूर करें, आर्सेनिक एल्बम, एलियम सिपा और मर्कसान।